फाइनली हम लोगों का साउंड चेक। तो अभी हम लोग निकल रहे हैं बिलासपुर अपने एम्पलीफायर लाने के लिए, और ये भाई लोग आज ये वाला सेटअप बजाएंगे और हम लोग अभी निकल रहे हैं बिलासपुर। ठीक है, एम्पली लाते हैं। खर्चा कितने हुआ मैं अभी आप लोगों को जाके बताऊंगा। ठीक है, वो एम्पली रोक के खोलबे और जब का खोलना नहीं ना बेस रोक के खोलबे। ठीक है भाई, कैमरा और आते सब क्या का चीज के बचे ना। हाँ कितना के छोटू 64। ये क्रेन वाले भैया। अभी हम लोग पहुंच चुके हैं मुंगेली। अरे बाबा जान दे, हरा थे बे, हरा थे रे। अरे हाँ यार ध्यान दे। तो अभी हम लोग पहुँचे हैं तखतपुर और यहाँ से बिलासपुर बचा हुआ है 30 किलोमीटर। तो अभी हम लोग गोल बाज़ार पहुँच चुके हैं। देख सकते हो आप लोग बिलासपुर के भाइयों और बिलासपुर के पब्लिक। और उधर जाना है। कितना बन कर इसका रे अरे मेरा पिछला दिन गोल बजा निकला। ऐसा करते बाबा, इसको दिखाने दो भैया। ले जा रहा हूँ ये शार्प आइडियो। हाँ ठीक है। आपका नाम भी है? आशीष सूर्यवंशी। और आपका? हाँ। और ये भैया हमारे एक और, आपका नाम? मनोज। अरे वो पारस में फोन लगा, पारस लगा के मांग। ये हमारा एम्पली बन चुका है। हमारे जी के बेरिंग करी से चलिए। बजट देखे। तो अभी निकलते हैं यहाँ से। अपना एम्पलीफायर बन गया। 6400 रुपये का खर्चा आया है अभी, 6400। और बाकी जगह तो बन भी नहीं रहा था, लेकिन यहाँ बन गया है। हम लोग अब चलते हैं यहाँ से सीधा। अब यहाँ से सीधा कमारधा जाएंगे। चलो फिर ले आ पेपर ला। मोड़ना पड़ेगा। गाड़ी पड़ता है। खा ले वो दिन गलत गलत उठा के ला ले रे। तो बन गया अपना एम्पलीफायर। और ये है यहाँ का पूरा दुकान, और यहाँ पे है कॉन्टेक्ट नंबर। और ये हमारे भाई। चलें बन गए। ओके।
और ये हमारे सब्सक्राइबर, क्या नाम है भाई? मेरा लुकेश पात्रे। और आपका भाई? कामन पात्रे। तो ये भैया को भाई लोग चैनल को मिले लाइक हैं। करो, सब्सक्राइब करो और फॉलो करो एंड शेयर भी करें बहुत ज़्यादा ज़ोरों से। तो भाई से मिल के अच्छा लगा। और बहुत। अभी हम लोग यहाँ से अभी निकल रहे हैं। और आज जयंती है ना, आज क्या है? निकल है जयंती। कल से निकल रहे हैं। भाई से मिल के अच्छा लगा। ठीक है, भैया शेयर करना ना। एकदम भैया, हर एक वीडियो देखता हूँ आपका। ठीक है।